इसको नीचे रखो, दूर करो इसको। सब भी है। पक्का नहीं खाती। आज मैं आधा तुमको तो ले लोगे पूरा भी दबाओगे। कुछ नहीं होता बाबा। यार आप एक मिनट वेट करो। देखा अब जोर का करो। देखो अहमद प्लीज, अहमद मेरी बिल्ली है उनको क्या कर रहे हो? अहमद लीव इट। साइड पे करो इनको। बंद है। 2 मिनट पे नहीं रुक रहा। जो डेट ही है स्टॉप। अहमद अहमद इसी ग्रुप में साइन करते जाइएगा मिस, साथ ही साथ मर्जी भी नहीं है। मैंने कुछ कर दिया मैं सोच रहा आपके ग्रुप में साइन ये मुझे नहीं चलिए सब सेल नहीं पकड़ते, बीमार हो जाते हैं। इससे बॉडी सबको प्यार करती है। माटी भी नहीं है। अच्छी बिल्ली है। अच्छी बिल्ली है। इब्राहिम नाम क्या है इसका? ईजा। क्या नाम है? ईजा। ईजा नाम है। फीमेल है ये? फीमेल है? बिल्ला है? बिल्ली है? बिल्ली है। अच्छा मैं ले जाऊंगा। टैक्स लिखा हुआ है, मैं ले जाऊंगा। नहीं अभी वेट करो, वेट करो। पूरा वजन डाल दो। अल्लाहू अकबर, उठा फातिमा जल्दी से। जस्ट 2 मिनट्स वेट कर लो इब्राहिम। कोई बात नहीं मारेगा। आराम से बेटा लीव इट। बैठे रहो, आप यही बैठे रहो अहमद, उसको भी प्यार करो ना, फिर भी कुछ नहीं करते। इब्राहिम 2 मिनट सबर करें। बैठे रहो। उसको करोगे तो वो हमको जो पकड़े। बेचारी को ना दबोच दबोच के इसने हड्डियां कर दी उसके लिए। उसको तंग हो रही। उसको प्यार करता हूँ रोड इसी बिल्ली के हाथ में पिक्चर दिखा रहा। प्यार करता हूँ मैं रोड पे। प्यार करते हो उसको? उसको खाने में क्या देते हो? क्या चीज़ और दूध और पानी बस ये देता हूँ। मिस ये बिल्ली पकड़ा हुआ तुझे कुछ नहीं लगी। दूध और पानी। कैट नजर नहीं आ रही। ऐसे करोगे तो नहीं हाथ नजर आ रहे हैं, बस कैट नजर नहीं आ रही। बहुत छोटी है। देगा। ड्राइवर चला दूंगा। ये भूखी नहीं रही। इब्राहिम मिस ये पकड़ो तो इसे, बीमार जा हो रही है। जाएगी मिस, बीमार हो जाएगी बेचारी। तो पकड़े हाथ में। आराम से वरना तो मर जाएगी। अहमद बिल्ली के साथ पिक्चर बनवा दो। अहमद शाह वाह क्या सीन है यार, क्या पिक्चर आई है। बस सिर्फ 2 सेकेंड और वेट कर लो, ठीक है? फिर भेज रही हूँ। मेरे पास 2 बिल्ली है, एक बच्ची मेरे दोस्त की है। अब मेरे जो पप्पू के दोस्त है ना, उसके घर गई यार। इसको दोगे मेरी? नो नो नो, नीचे रखे, नीचे रखे। नीचे मत लेके जाइएगा। बस मैं बना रही हूँ, बस बस खत्म खत्म। वाइट शेयर